बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं हो रहा है अब इसका। पहले बहुत ज़्यादा नॉइज़ था, बहुत ज़्यादा ये शोर कर रहा था क्योंकि इसके बेरिंग जो थे चेंज होने वाले थे, तो हमने अब इसके बेरिंग जो हैं वो चेंज कर दिए हैं। ये जो विंडो एसी है इसमें से काफ़ी आवाज़ें आ रही थी, तो आज हम चेक करेंगे कि इसमें क्या आवाज़ें आ रही हैं और क्यों आवाज़ें आ रही हैं और किस चीज़ की हैं और उसे हम कैसे ठीक करेंगे। तो उसी के बारे में पूरा वीडियो है, तो चैनल को भी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले इसे ऑन करते हैं। इसमें से जो आवाज़ आ रही है लगभग बेरिंग की ही आवाज़ आ रही है। अंदर का ब्लोअर और बाहर का फैन दोनों ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है मुझे इनमें। ये जो मोटर है इनका, ये वाला, इनमें से ही ये आवाज़ें आ रही हैं, तो हमें ये मोटर निकालना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी कॉपर पाइप जो है यहाँ पर भी है, यहाँ पर कितना जो टंका लगा हुआ वाल है, अगर ये 2-3 बार मुड़ गया यहाँ से तो ये टूट सकता है, तो ध्यान रखना पड़ेगा। ये जो कॉयल है ये भी बिल्कुल फिक्स है, पूरा इसका जो मोटर है बीच में से अंदर से भी फिक्स है। तो इसको निकालना थोड़ा टफ़ हो जाता है, लेकिन हम निकालेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे निकालना है। ये स्क्रू ये और इसी तरह के दूसरे तरफ तो हमने खोल लिए हैं। अब क्या है कि इसके अंदर एक स्क्रू लगा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, वो रहा। वो खोलेंगे तो इसका ब्लोअर जो आगे आ जाएगा थोड़ा, तो इसको भी हम निकाल सकते हैं, लेकिन ब्लोअर बाहर नहीं आएगा, इसका शाफ्ट ही हम पीछे की तरफ खींचेंगे, इस कॉइल को हम आगे करके। तो सबसे पहले इसका अंदर का जो स्क्रू है वो खोल लेते हैं, जो कि हम यहाँ से हाथ डाल के ऐसे खोलेंगे। इसे हम पेचकस की मदद से भी खोल सकते हैं, यहाँ से डाल के देख लेते हैं पेचकस हमारा। तो ये सारे हमें खोलने पड़ेंगे।
ਇਹ ਵੇ ਸੂਰਜ ਜੜੇ ਜਾਂਦਾ ਦੇਸੀ ਦਿਹਾੜੀ ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਪਾਤੇ ਵੀ ਦੇ ਬੈਰਿੰਗ ਕਿ ਪਾਣਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸੂਰਜ ਚੜੇ ਜਾਂਦਾ ਸਿਰ ਤੇ ਉਦੋਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ Otro le am se dio de len ya नहीं है करके रखेंगे Jangan beri kambing. Kalau dia bukan kalian mungkin. Iya ya. Halo, Budi. Mungkin kamu sudah lihat tadi dalam video ini. Anda lihat dari pasar ini ya dengan terus tidak mulai ini. Jadi Bire cerita siapa yang bire?
ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੂੰ ਆਰੋ ਦੇ ਘਰੋਂ ਲੈਣ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਕੀ ਗਿਆ ਸੀ, ਨਾਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਤੇਰਾ ਧਿਆਨ ਕਿੱਥੇ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ? ਧਿਆਨ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਕਿ ਕਸਟਮਰ ਦਾ ਉਹ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਸਾਰੇ ਗੁੱਚੀ ਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਮਾਲ ਹੈ ਯਾਰ ਕਿ ਐਡਾ ਤੇਰਾ ਧਿਆਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ ਤਾਂ ਬਾਹਰਲੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਤਾਂ ਮੰਨ ਲਈਏ ਚੱਲ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਇੱਥੇ 10 ਨੰਬਰ ਗਲੀ 'ਚ ਤੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੂੰ ਘਰੇ ਵੜ ਗਿਆ ਤੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਯਾਰ। ਉਹਦਾ ਘਰ ਨਹੀਂ ਗੇਟ ਹੋਰ ਜਿਹੇ ਰੰਗ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਰੰਗ ਜਿਹੇ ਗੇਟ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਵੀਰੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਦੱਸ ਧਿਆਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਗੇਟਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ। 10 ਮਿੰਟ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰ ਵੀ तो दोस्तों इसको हमने चला दिया है, कनेक्शन भी हो गए हैं, तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं हो रहा है अब इसका। पहले बहुत ज़्यादा नॉइज़ था, बहुत ज़्यादा ये शोर कर रहा था क्योंकि इसके बैरिंग जो थे चेंज होने वाले थे, तो हमने अब इसके बैरिंग जो हैं वो चेंज कर दिए हैं, तो अब बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं कर रहा है। तो इसको पैक करेंगे और पैक करके कस्टमर की लोकेशन पर फिटिंग करेंगे।